आखिर कौन हूं मैं? किसी के लिए जोकर तो किसी के लिए हसलर, किसी के लिए इंट्रोवर्ट तो किसी के लिए एक्सट्रोवर्ट, किसी के लिए दुश्मन तो किसी के लिए उसका बचपन। मैं हर किसी के लिए एक अलग इंसान हूँ, लेकिन खुद के लिए कौन हूं मैं? मैं दूसरों के लफ्जों से अपनी पहचान बनाता रहा, उनकी नजरों में अपने आप को ढूंढता रहा, पर असली सवाल तो कभी पूछा ही नहीं। अगर दौलत का बोझ ना होता तो कौन होता मैं? अगर शोहरत का नशा ना होता तो कौन होता मैं? अगर लोगों की सोच का डर ना होता तो कौन होता मैं? अगर मैं बस मैं होता तो कौन होता मैं?